So starting with the name of Allah Almighty, in today's lecture we are going to continue our discussion regarding the introductory section of corporate governance. In the previous lecture we discussed this particular slide on your computer screen or the mobile and Android screen. You can see that we discussed about the comparison of governance and management. At that time, I discussed with you that corporation governance is more about to create certain strategy. Governance is more about to create certain rules and regulations for the organization. But as long as the management is concerned, the management is going to follow the instructions given to them by the governance. Management is going to manage the thing that is designed by the governance. In simple words, we may say that whatever the rules designed by the governance, the management will have to follow them. Any governance hamare liye rules banayegi, strategies banayegi, and after that management will have to follow that strategy, will have to work on the basis of that rules created for them by the governance. So that was the activity, or that was the discussion we had in the previous video. Now continuing the same topic or the same discussion, we have the topic of governance. As we have already discussed the main strategies and the main things involved in the governance, governance is going to create the strategy for the organization. Strategic role is being performed by the governance. Setting objective, the governance will have to set the objective for the organization, and what the management will have to do, they will have to achieve that objectives. Devising plans to achieve these objectives means it is not confined for the governance to create or set the objective. Aisa objective sirf nahi bana ke denge ki ji hum ye cheez achieve karna cha rahe hain, ye hamara goal hai, ye objective hai. Saath saath they have to create certain instructive role or some sort of directive role for the management ki ye jo hum strategy या ये ऑब्जेक्टिव बना के दे रहे हैं, इसे अचीव कैसे करना है. तो डिवाइसिंग प्लान्स टू अचीव दिस ऑब्जेक्टिव इज समहाउ द सेम थिंग दैट द गवर्नेंस विल हैव टू परफॉर्म. सेटिंग रूल्स और पैरामीटर्स, व्हाट विल बी द मेथड, व्हाट विल बी द वे, व्हाट विल बी द रोड मैप द मैनेजमेंट विल हैव टू फॉलो इन ऑर्डर टू अचीव दैट ऑब्जेक्टिव इज बेसिकली द रोल वी आर expecting from the governance. Governance से हम ये भी कह रहे हैं कि वो हमें कुछ rules and regulations भी बता दें कि हम क्या क्या कर सकते हैं और क्या क्या नहीं कर सकते. Not directly concerned with the routine affairs as we have already discussed. Most of the time the governance की जो board of governors जो होते हैं उनकी activity या उनका role हम देखते ही annual general meeting में है. मतलब एनुअल जनरल मीटिंग एक साल में वो वक्त होता है कि जिसमें हमें पता चलता है कि दिस इज बेसिकली द सीईओ ऑफ अ कंपनी, और दिस इज ही इज बेसिकली द सीएफओ ऑफ अ कंपनी, ही इज बेसिकली द वाइस प्रेसिडेंट एचआर, ही इज बेसिकली वाइस प्रेसिडेंट मार्केटिंग, ही इज बेसिकली वाइस प्रेसिडेंट मैन्युफैक्चरिंग, ही इज बेसिकली वाइस प्रेसिडेंट प्रोक्योरमेंट डिपार्टमेंट. तो गवर्नेंस का रोल मोस्टली हमें एनुअल जनरल मीटिंग में आता है. यानी एनुअल जनरल मीटिंग कब होती है? वंस इन अ फाइनेंशियल ईयर. और somehow we may say कि in certain particular condition or special condition एक साल में दो तीन मरतबा भी शायद हो जाती है, वो कुछ रीजन हो जाए, लेकिन annual का मतलब यह सालाना mostly एक साल के बाद ही होती है. अब इस condition में when you have the meeting once in a financial year, तब जो activities होते हैं वो under the governance या board of governors जो होते हैं उनके under हो रही होती है. अब simple words में हम ये कह सकते हैं कि management ने पूरे साल organization के operations को perform करने, but the governance will have to deal with a strategy that will be followed by the management. Protection of interest of all stakeholders. अब यहाँ पे जो बात आ रही है कि सर governance is being elected by the shareholder. Governance को तो चुना ही shareholders ने है, लेकिन आप कह रहे हैं कि वो protection stakeholders की करें. तो ये जो stakeholders वाली बात है, इसमें सिर्फ ये बात ध्यान में रखनी है कि as general public is the stakeholder of the of an organization, या हम कह सकते हैं कि जो मुल्तान में रहने वाला बंदा है उसमें जनरल पब्लिक भी स्टेक होल्डर है पाक अरब फर्टिलाइजर की, कि वहाँ का अगर धुआं या वहाँ से पोल्यूशन क्रिएट होती है उससे वो इफेक्ट होता है. तो अब ये बोर्ड ऑफ गवर्नेंस
की एक उनकी क्या कहते हैं कितने रिस्पॉन्सिबिलिटी है दैट दे हैव टू परफॉर्म अ स्ट्रेटजी दैट शुड बी फिजिबल दैट शुड बी इन द बेस्ट इंटरेस्ट ऑफ ऑल द स्टेक होल्डर्स इंक्लूडिंग द जनरल पब्लिक. एट द सेम टाइम हम ये भी कह सकते हैं कि जो हमारा गवर्नमेंट है दैट इज द स्टेक होल्डर ऑफ अ कंपनी तो गवर्नमेंट इज एक्सपेक्टिंग दैट द कंपनी शुड परफॉर्म देयर एक्टिविटी ऑन द बेसिस ऑफ द लॉ लॉ के मुताबिक काम करें. गवर्नमेंट इज एक्सपेक्टेड is expecting that the company should perform the activity and later on from that activity whatever the profit the company will create from that profit there should be certain taxation there should be tax certain tax amount that must be given to the government authorities or the tax department. ये क्या है ये expectation है government की तो corporate governance को इस चीज को ensure करना है कि वाकई ही जो भी activity उन्होंने perform की है या जो जो उन्होंने प्रॉफिट्स क्रिएट किए हैं उससे गवर्नमेंट को टैक्सेशन दे क्योंकि ये उनका इंटरेस्ट है एंड इन ऑर्डर इट इज बेसिकली द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द गवर्नेंस टू व्हाट वी शुड से टू सेफगार्ड द इंटरेस्ट ऑफ द स्टेक होल्डर्स एंड स्टेक होल्डर कैन बी एनीवन उसमें फिर हर किस्म का स्टेक होल्डर आपका आ जाएगा. बट दीज वर बेसिकली the roles of governance in an organization. Now we are moving towards the management role, current and operational affairs. Whatever the current activities being prevailing in an organization, it is basically the management who have to deal with it. Operational means we have to perform the operation within one financial year. The operational role must be performed by the management. So day-to-day activity hai ya routine-wise activity hai, it is not the governance who will deal with it. आज कोई इम्प्लॉय आया है नहीं आया आज फलां जगह से हमने कोई चीज परचेज किया नहीं की आज किसी चीज का कोई एक्टिविटी या कोई रोल हमारे लिए फायदेमंद हुआ नहीं हुआ ये तमाम बातें ये कॉर्पोरेट गवर्नेंस की नहीं है. दिस इज बेसिकली द ड्यूटी ऑफ द मैनेजमेंट टू डील विद ऑल दीज सर्कमस्टेंसेस ऑल दीज अफेयर्स एंड मैटर्स. फाइन टेकिंग डायरेक्शंस फ्रॉम द बोर्ड. बोर्ड कौन है गवर्नेंस बोर्ड ऑफ गवर्नेंस. ठीक है तो जो मैनेजमेंट है दे हैव टू वर्क अंडर द responsibility or under the framework designed for them by the governors. Fine, whatever the governors created rules and regulations, all rules and regulations will give the directions and what management will have to do, management ne usi rules and regulations ke hisab se unhi directions ke hisab se activities perform karke dikha deni hai. Uske baad hai implementing the plan. What plan? The plan that was designed by the governors. उन्होंने वो प्लान्स बनाए थे ऑब्जेक्टिव बनाए थे गोल्स बनाए थे उन्हीं प्लान्स उन्हीं पैरामीटर्स को फॉलो करते हुए मैनेजमेंट ने अपनी एक्टिविटीज डे टू डे एक्टिविटी या जो भी एक्टिविटीज है उन्हें परफॉर्म करना है. डेवलपिंग सजेशंस एंड अल्टरनेटिव्स. इट इज बेसिकली द मैनेजमेंट हु हैव टू डील विद द करंट सर्कमस्टांसेस. जब वो करंट सर्कमस्टांसेस पे को डील करते हैं उन्हें नो हाउ होता है कि व्हाट इज द एक्चुअल डिमांड ऑफ द कंपनी और व्हाट इज द एक्चुअल सिचुएशन दैट द कंपनी विल हैव टू फेस. तो जो हमारे टॉप लेवल मैनेजर्स होते हैं जब वो प्रैक्टिकली चीजों को करने लगते हैं तब उन्हें रियलाइज होता है कि दिस इज बेसिकली द थिंग दैट वॉज क्रिएटेड बाय द गवर्नर्स. लेकिन प्रैक्टिकली ये चीजें पॉसिबल नहीं है. प्रैक्टिकली बहुत सारे जो ऑब्जेक्टिव हैं दैट आर अनअचीवेबल. तो ये तमाम चीजें जो उन्होंने उन्हें लग रही होती हैं कि हाँ मैं गवर्नर्स ने हमें कहा था कि ये काम करना है ये हमारा ऑब्जेक्टिव है बट प्रैक्टिकली इट इज इम्पॉसिबल फॉर अस टू अचीव. ये तमाम चीजें वो नोट डाउन करते हैं. लेटर ऑन दे विल हैव टू इन्फॉर्म टू द गवर्नर्स एट एनी टाइम मोस्टली एट एनुअल जनरल मीटिंग. जब एनुअल जनरल मीटिंग में एजेंडा डिसाइड होता है कि दिस ईयर द कंपनी विल हैव टू अचीव फॉर एग्जाम्पल the company has created an objective that this year we must have to achieve 2 million profit. So at that time the top level managers will interrupt. They will give certain suggestions ke sir ye jo aap hame 2 million ka objective keh rahe hain it is impossible for us or impractical aap objective set kar rahe hain which is impossible for us to achieve. So alternatives ya suggestions jo hoti hain ye bhi management ka hi role hota hai that they have to inform to the governance. Fine. Later on we have the approaches of the corporate governance. Now this is very much important topic as long as your papers are concerned. We have to consider that corporate governance means to have to govern the organization. Jab wo govern karti hai organization ko they have certain approach, certain methods, certain conditions, certain ways, certain frameworks, certain strategy that must be in the mind of the governance and later on they will adopt or implement that strategy
in order to perform their role. The very first strategy is basically, we have four strategies available, which is the first one is shareholders approach, second one is stakeholders approach, third one is enlightened shareholders approach, and the fourth one is which approach is best. Which approach is best basically is the selection from the above three approaches. यानी आप उन तीनों में से देखते हैं कि जो इस वक्त आपको या जो सिचुएशन में हेल्प कर रही है आप उसको ले लेते हैं. तो बेसिकली हमारी पहली जो बात है शेयर होल्डर्स अप्रोच. वाई द शेयर होल्डर्स अप्रोच इज इम्पोर्टेंट, वी हैव टू मेक इट क्लियर इन आर माइंड दैट द कॉर्पोरेट गवर्नेंस और द बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स आर बीइंग इलेक्टेड बाय द शेयर होल्डर्स. शेयर होल्डर्स आर द सुप्रीम अथॉरिटी, शेयर होल्डर्स आर द super power within an organization. Whatever the shareholders are going to demand from you, whatever the strategy that the shareholders want to get from you, now the question should come, strategy ka word keh diya, whatever the benefits shareholders are expecting from you, you just have to try to deliver that benefits to the shareholders. Shareholders ne aapko elect isi soch se kiya tha ki is bande ko hum chairman banate hain, kal ko ye hamare profits ko increase karne ki koshish karega, tomorrow that person will work in the best interest of the organization. Ye tamam cheeze shareholders ke mind mein thi at the time when they were trying to when they were electing you. Jab wo aapko elect kar rahe the unke dimag mein tha ki is bande ne hame kya kehte hain hamare liye fayda karna hai. तो ये बात बोर्ड ऑफ गवर्नर्स को भी या बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स को भी ये बात मौजूद मालूम होती है. तो शेयर होल्डर्स अप्रोच क्या है कि वी आर आंसरेबल टू शेयर होल्डर. आज हम ऐसा डिसीजन लेते हैं जिससे हमें कोई नुकसान हो जाता है तो उस डिसीजन का जवाब भी हमने शेयर होल्डर्स को देना है. चेयरमैन जो होते हैं ये टॉप लेवल मैनेजर्स होते हैं, वो उन्हें इस बात का अंदाजा होता है कि इफ वी विल टेक एनी सॉर्ट ऑफ बैड डिसीजन, रॉन्ग डिसीजन, लेटर ऑन वी हैव टू आंसरेबल टू द शेयर होल्डर्स. और एनुअल जनरल मीटिंग में जब हमारी किसी डिसीजन को क्वेश्चन मार्क किया जाएगा तब हमें ही अपनी मीटिंग को या अपनी जो भी कह सकते हैं कि हमें अपनी जॉब से हाथ धोना पड़ेगा. क्यों? क्योंकि जब शेयर होल्डर्स विल नॉट बी सेटिस्फाइड फ्रॉम आर एक्टिविटी, हमारे किसी डिसीजन से उन्हें नुकसान हो गया कंपनी को, तो बाद में हमने जवाब दे होना या हम अपने एक्सपेंसिस बढ़ा दें. नुकसान नहीं हुआ, प्रॉफिट हुआ, लेकिन प्रॉफिट इज नॉट एज मच एज इट वॉज लास्ट ईयर. इस कंडीशन में क्या होगा कि आपके आप आंसरेबल होगे. तो इट इज बेसिकली अ फैक्ट कि जब भी शेयर होल्डर्स के लिए हम जब भी एक्टिविटी करेंगे हम अपने दिमाग में जो अप्रोच रखेंगे कि शेयर होल्डर्स के हमने जवाब शेयर होल्डर को देना है. ठीक है, उसके बाद है मेक सच पॉलिसी डेट एम एट मैक्सिमाइजेशन ऑफ शेयर होल्डर्स प्रॉफिट. यानी शेयर होल्डर्स ने आपके पास आपको पैसा दिया. जब हमने एजेंसी थ्योरी डिस्कस की थी एट दैट टाइम वी वर डिस्कसिंग एजेंसी प्रॉब्लम क्या है कि एक प्रिंसिपल है एक एजेंट है. प्रिंसिपल कौन है? जो कंपनी को सरमाया दे रहा है. और पार्टी दैट इज प्रोवाइडिंग द मनी टू द ऑर्गेनाइज टू एन ऑर्गेनाइजेशन इज बेसिकली द प्रिंसिपल. और प्रिंसिपल आम रूटीन में हम किसे कहते हैं? शेयर होल्डर को. शेयर होल्डर कौन है? जो कंपनी को पैसा दे रहा है. एजेंट कौन है? एजेंट इज बेसिकली द मैनेजमेंट. एजेंट इज बेसिकली ऑल द पार्टीज दैट आर बीइंग इलेक्टेड बाय द शेयर होल्डर. वो उनके एजेंट होते हैं, वो अपनी सैलरी के लिए काम कर रहे होते हैं. तो हर लिहाज से एजेंट की ड्यूटी है टू फैसिलिटेट द राइट ऑफ द प्रिंसिपल. एजेंट पूरी कोशिश करेगा कि किसी तरह ये जो आपका शेयर होल्डर है उसका प्रॉफिट बढ़ जाए, किसी तरह ये पूरी कोशिश करेगा कि जो शेयर होल्डर है उसके बेनिफिट्स इंक्रीज हो, उन्होंने जितनी इन्वेस्टमेंट की है मार्केट में उसकी इन्वेस्टमेंट की वर्थ क्रिएट हो. अब मार्केट में वर्थ क्रिएट करने से क्या मुराद है वो मैं आपको एक सेकंड में समझा देता हूँ. आप जब भी किसी कंपनी के शेयर्स को परचेज करते हैं वहाँ से बेनिफिट हासिल करने के दो तरीके हैं. फर्स्ट वन इज टू गेट द डिविडेंड. डिविडेंड क्या होता है कि आपने 100 रुपीज का शेयर लिया, लेटर ऑन एट द एंड ऑफ वन फाइनेंशियल ईयर कंपनी अनाउंस $20 डिविडेंड. कंपनी ने $20 डिविडेंड दिया तो वो आपके लिए एक प्रॉफिट क्रिएट हो गया कि आपको 100 रुपए का शेयर आपके पास ही है लेकिन आपको उस पर 20 रुपए मिल गए. ठीक है, दूसरा बेनिफिट या दूसरे तरीके से प्रॉफिट कैसे आएगा? जब भी आप अपनी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर अपनी एक्टिविटीज इतनी स्ट्रॉन्ग कर लेंगे कि मार्केट में आपके शेयर की वर्थ बढ़ जाए. यानी पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में आपका शेयर जो 100 रुपए का एक बंदे ने परचेज किया आज उसकी वर्थ 110 रुपए हो जाए. So 10 rupees is a capital gain that the shareholders will earn on the shares. Fine. Ab iske baad aate hain in Pakistan this approach is most prevalent. Prevalent means
मोस्टली जो पाकिस्तान में एक्टिविटी परफॉर्म की जाती है वो शेयर होल्डर्स के बिहाफ पे की जाती है, शेयर होल्डर्स को कंसीडर करके ही किया जाता है। यानी पाकिस्तानी मार्केट वो मार्केट है जिसमें हमारा जो अप्रोच कॉर्पोरेट गवर्नेंस की है वो शेयर होल्डर्स की ही है। उन्हें पता है कि हमें इलेक्टेड इलेक्शन में जो हमें इलेक्ट किया गया वो शेयर होल्डर्स ने किया है, तो हम हर लिहाज से कोशिश करें कि शेयर होल्डर्स किसी से हमसे सेटिस्फाई हो जाए, क्योंकि अगर शेयर होल्डर्स हमसे सेटिस्फाई ना हुए तो इन द अपकमिंग टाइम दे विल हैव द अथॉरिटी टू रिप्लेस अस। तो चेयरमैन तक कोशिश करता रहता है कि शेयर होल्डर्स किसी तरह हमसे सेटिस्फाई रहे ताकि हमें कल को वो रिप्लेस ना कर दें। ठीक है, उसके बाद आते हैं स्टेक होल्डर्स अप्रोच टू कॉर्पोरेट गवर्नेंस। अब स्टेक होल्डर्स में पहले फॉर द रिकॉल पर्पज मैं आपको बता देता हूँ स्टेक होल्डर्स कौन से होते हैं। ऑल द पार्टीज दैट आर डायरेक्टली और इनडायरेक्टली रिलेटेड टू एन ऑर्गेनाइजेशन। तो स्टेक होल्डर्स में हर वो बंदा जो कि बिल वास्ता या बिला वास्ता आपकी ऑर्गेनाइजेशन से जुड़ा हुआ है। अब इसमें हमने एग्जांपल्स जो डिस्कस की थी, हमने कहा था हर बंदा, इसमें इम्प्लॉयज, गवर्नमेंट, जनरल पब्लिक, एक चलता हुआ बंदा आदमी जो पाकर अब के धुएं से मुतासिर है, इम्प्लॉय हो गया, कंपेटिटर्स हो गए, सप्लायर्स हो गए, डिस्ट्रीब्यूटर्स हो गए, शेयर होल्डर्स हो गए, शेयर होल्डर इटसेल्फ इज अ स्टेक होल्डर। जो स्टेक होल्डर अप्रोच बात करते हैं तो स्टेक होल्डर्स अप्रोच में हमने जहाँ हम शेयर होल्डर्स अप्रोच में ये कोशिश कर रहे थे कि शेयर होल्डर्स हमसे सेटिस्फाई रहे, यहाँ पे हम स्टेक होल्डर्स की बात करते हैं, यानी तमाम स्टेक होल्डर्स कंपनी से सेटिस्फाई हो जाए, विच इज बेसिकली इम्पॉसिबल। क्यों? क्योंकि जब आप कहते हैं कि अगर हम किसी प्रोडक्ट की प्राइस को कम कर देते हैं, इससे शेयर होल्डर अगर आप उसकी प्राइस को कम करेंगे तो आपके कस्टमर तो आपसे खुश हो जाएंगे, यानी एक शेयर होल्डर्स तो सॉरी एक स्टेक होल्डर तो आपसे खुश हो गया, बट एट द सेम टाइम योर कंपेटिटर विल बी अनहैप्पी बिकॉज ही विल हैव द डेंजर, ये विल हैव द थ्रेट कि भाई अगर मैं इन्होंने अपनी प्राइस कम कर दी है तो हमारी प्रोडक्ट की क्या हो जाएगी, सेल डिक्रीज हो जाएगी। तो स्टेक होल्डर्स अनदर स्टेक होल्डर दैट इज कंपेटिटर विल नॉट बी हैप्पी। तो स्टेक होल्डर अप्रोच क्या कहता है कि यू शुड बी, यू हैव टू आंसरेबल, यू आर आंसरेबल टू द स्टेक होल्डर्स, यू शुड मेक अ स्ट्रेटेजी दैट मस्ट बी फेवरेबल फॉर ऑल द स्टेक होल्डर्स, विच इज इम्पॉसिबल बिकॉज यू कैन नॉट सेटिस्फाई ऑल द स्टेक होल्डर्स एट अ सिंगल टाइम। हर स्टेक होल्डर को खुश रखना आपके लिए पॉसिबल नहीं है, आप जितनी मर्जी कोशिश कर लें कोई ना कोई स्टेक होल्डर आपसे डिससेटिस्फाई हो जाएगा। तो इस कंडीशन में क्या होता है कि स्टेक होल्डर्स अप्रोच हमें लगता है कि सर स्टेक होल्डर्स अप्रोच इज इम्प्रैक्टिकल अप्रोच, और शेयर होल्डर अप्रोच वॉज सम हाउ बेटर देन द स्टेक होल्डर्स अप्रोच, इट इज अप टू यू। ठीक है, उसके बाद है कि बोर्ड ऑफ गवर्नेंस जो भी स्ट्रेटजीज फॉर्मुलेट करते हैं अंडर द स्टेक होल्डर्स अप्रोच दैट विल बी समहाउ विल बी इन ऑप्टिमम इन नेचर। अब ऑप्टिमम का मतलब क्या है कि जो बेहतर कर सकते थे वो हमने कर दिया, यानी मैक्सिमम बेहतरी आप जितना कर सकते थे आपने कर दिया, बस इससे ज्यादा आप उनके लिए कोई फायदेमंद काम नहीं कर सकते। तो स्टेक होल्डर्स अप्रोच में जब पॉलिसी बनाई जाती है उसमें देखा जाता है कि किस हद तक, व्हाट विल बी द मैक्सिमम लेवल, एट व्हाट मैक्सिमम लेवल यू मे फैसिलिटेट ऑल द स्टेक होल्डर्स। तो जिस हद तक आप कर सकते हैं आप कर लेते हैं, लेकिन उसके बाद भी आप ये बात ध्यान में रखें कि यू कैन नॉट सेटिस्फाई ऑल द स्टेक होल्डर एट अ सिंगल टाइम, ये प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है। उसके बाद आता है कि उसके लिए जैसे इन्होंने तीसरा पॉइंट आप देख भी सकते हैं कि इट इज नॉट अ प्रैक्टिकल अप्रोच फॉर द सिंपल रीजन दैट डायरेक्टर्स आर इलेक्टेड बाय एंड अकाउंटेबल ओनली टू शेयर होल्डर्स। अगर आप कोई चीज काम करें जिससे स्टेक होल्डर खुश हो जाए, आपकी जनरल पब्लिक खुश हो जाए, तो फॉर एग्जाम्पल मैं एग्जाम्पल देता हूँ कि पाकर फर्टिलाइजर ही बंद कर दें, क्यों? क्योंकि उसके जो उसका स्मोक है उससे जनरल पब्लिक इफेक्ट हो रही है, उसके धुएं से, उसकी पोल्यूशन से जनरल पब्लिक इफेक्ट हो रही है। तो आपने लोगों के फायदे की बात की, लेकिन एट द सेम टाइम शेयर होल्डर्स विल बी डिससेटिस्फाइड फ्रॉम योर पॉलिसी और फ्रॉम योर डिसीजन। वो कहेंगे कि नहीं, पाकर फर्टिलाइजर विल हैव टू रन क्योंकि हमने इसे प्रॉफिट क्रिएट करना है। तो यहीं पे आपकी स्टेक होल्डर्स अप्रोच क्या हो जाती है, वो इम्प्रैक्टिकल, या जो इसे क्या कह सकते हैं, जो मतलब इम्प्लीमेंटेड फॉर्म में इम्प्लीमेंटेशन इसकी इम्पॉसिबल नजर आती है, क्योंकि जो मर्जी कर ले शेयर होल्डर्स विल हैव टू आस्क, विल हैव, विल आस्क द क्वेश्चन फ्रॉम यू कि व्हाट यू हैव डन फॉर द बेटरमेंट ऑफ द शेयर होल्डर्स। तो आप चाहे स्टेक होल्डर थ्योरी में जितना मर्जी अच्छे डिसीजन ले लें, एट द एंड यू हैव टू आंसर टू द शेयर होल्डर्स। फाइन, द नेक्स्ट वन इज बेसिकली द एनलाइटेंड शेयर होल्डर्स अप्रोच। Now we may say that
as you can see, it is basically somehow it is the comparison of shareholders' approach and the stakeholders' approach. Somehow we may say that certain qualities of the shareholders' approach will be taken in your activity, in your strategy, or somehow the certain factors or certain points from the stakeholders' theory will be taken in order to perform your strategy. Agar hum simple words mein baat kare ki kuch features ya kuch qualities hum le lete hain stakeholders ki aur kuch qualities hum le lete hain shareholders ki. To shake stakeholders aur shareholders ko jab hum combined form mein leke jate hain usme hum kya karte hain ki shareholders ke liye pehli baat to ye hai ki what we have to do, we have to realize the fact ki sir shareholders is the supreme authority and the VODs will have to answer to the shareholders. So yahan pe hum koshish yahi karte hain ki shareholders ke fayde ki baat ki jaye, but at the same time you should try to safeguard the interest of the stakeholder, yani stakeholders ka jo by law, by rules and regulation jo bhi unka kya keh sakte hain unke fayde ki baat hai, aap use ensure karte hain ki ye inke fayde ki baat hai, ise humne at every cost consider karna hai, ise at every cost saath lekar chalna. अब इसकी एग्जांपल मैं आपको दूं कि आपका काम क्या है, प्रॉफिट बढ़ाना. एट द सेम टाइम व्हेन यू विल इंक्रीज द प्रॉफिट फ्रॉम द प्रॉफिट यू विल हैव टू गिव टैक्सेस टू द गवर्नमेंट अथॉरिटी. तो अब हम क्या करते हैं कि प्रॉफिट्स भी बढ़ाते हैं और एट द सेम टाइम हम गवर्नमेंट अथॉरिटी को टैक्सेशन भी देते हैं. तो प्रॉफिट बढ़ने पर कौन खुश हो गया, शेयर होल्डर, और टैक्सेशन के टैक्सेस बढ़ने पर कौन खुश हो गया, गवर्नमेंट अथॉरिटी. तो शेयर होल्डर्स विल बी सेटिस्फाइड फ्रॉम योर एक्टिविटी and stakeholders will be satisfied from your activity. So we are doing the enlightened shareholders approach. Then we have the concept of the agency theory. Ab agency theory jo humne pehle bhi maine aapko bataya tha, agency theory ek bada main aur hot topic hai in the management field. Iske liye aapne sirf zehen mein rakhna hai ki agency theory hai kya. Agency means there will be a somehow the relationship between two parties. एजेंसी है जिसमें दो पार्टीज हैं. पहली पार्टी को हम क्या नाम देते हैं, प्रिंसिपल का. मेरी बात सुनते जाएं, व्हाट इज एजेंसी थ्योरी. एजेंसी थ्योरी इज अ कॉन्सेप्ट इन विच वी हैव द रिलेशनशिप बिटवीन टू पार्टीज. द फर्स्ट वन इज योर प्रिंसिपल, सेकंड वन इज योर एजेंट. प्रिंसिपल कौन है, प्रिंसिपल विल बी द पार्टी दैट इज प्रोवाइडिंग फंड्स टू द कॉर्पोरेशन टू परफॉर्म देयर एक्टिविटी. ऐसी पार्टी जो कॉर्पोरेशन को पैसा देती है कि आप अपनी एक्टिविटी करें, वो हमारे क्या आ जाते हैं, प्रिंसिपल. अब इसमें एग्जांपल जो हम देंगे कि हु इज द मेजर प्रिंसिपल ऑफ एन ऑर्गेनाइजेशन, सो ही इट इज बेसिकली द शेयर होल्डर्स. तमाम शेयर होल्डर्स ऑर्गेनाइजेशन के तमाम शेयर होल्डर्स ऑर्गेनाइजेशन के प्रिंसिपल हैं. Because they are providing fund to an organization to perform their activity, and who is going to perform that activity? It is basically the management. The management is basically the agent of an organization. So relationship किसके दरमियान आ रहा है, दो parties के, principal के and agent के. Principal कौन है, shareholders. Agent कौन है, management. इन दोनों के relationship का काम है. अब यहाँ पे आते हैं कि सर किस किस्म का relationship, क्योंकि शेयर होल्डर्स, फॉर एग्जाम्पल मैं अगर मैंने पेप्सी के शेयर्स परचेज किए हैं तो मेरा काम नहीं है कि मैं जाके उस कंपनी को चलाऊं, मैनेजमेंट ने चलाना है. तो मैनेजमेंट क्या करेगी, बेस्ट इंटरेस्ट ऑफ द शेयर होल्डर्स में क्या काम करेगी कि वो ऐसी स्ट्रेटजी बनाएगी जिससे मेरे जो शेयर्स मैंने 100 रुपीज के परचेज किए उनकी वर्थ बढ़े, और कल को मुझे पता चले वही शेयर 120 का हो गया, तो 20 रुपीज विल बी द बेनिफिट आई विल हैव फ्रॉम द एक्टिविटीज बीइंग परफॉर्म बाय द मैनेजमेंट. ये जो रिलेशनशिप है, इट इज बेसिकली द ब्यूटी ऑफ योर एजेंसी थ्योरी. अब शेयर होल्डर्स इसके ऊपर बड़े कुछ आप ये भी कह सकते हैं कि कुछ ऐसे फैक्टर्स भी आ जाते हैं कि जिसके बाद आपको लगता है कि एजेंसी थ्योरी पे बहुत काम करने की जरूरत है. अब वो फैक्टर्स क्या है, अगर डायरेक्टर को पता है कि व्हाट एवर द डिसीजन आई विल टेक द ऑर्गेनाइजेशन विल हैव टू परफॉर्म अकॉर्डिंग टू दैट, तो डायरेक्टर अगर कहता है कि मेरी सैलरी बढ़ा दे, अब ये ऐसा डिसीजन है कि इसका फायदा शेयर होल्डर को नहीं होना, इसका फायदा डायरेक्टर को भी है, डायरेक्टर को ही होना है सिर्फ. तो ऐसी कंडीशन या ऐसे रूल्स एंड रेगुलेशन जिससे ऑर्गेनाइजेशन का फायदा कम, शेयर होल्डर का फायदा कम और उसका पर्सनल इंटरेस्ट आ रहा हो,
इस किस्म के फायदों को हमने क्या करना होता है, हमने रोकना होता है, और इसी को एजेंसी कॉस्ट कहते हैं, एजेंसी प्रॉब्लम कहा जाता है। एजेंसी थ्योरी ने सिर्फ आपको ये बताएगा कि देयर इज अ रिलेशनशिप, लेकिन एजेंसी प्रॉब्लम क्या आएगा कि व्हेन द मैनेजमेंट विल स्टार्ट टू परफॉर्म फॉर देयर ओन इंटरेस्ट। मैनेजमेंट को पता चल जाए कि पैसा तो हमारे पास आ गया है, अब हमने ऐसी स्ट्रेटेजी बनानी है जिससे ये पैसा हमारे पास ही रहे या हमारे पैसों में इंक्रीज हो जाए, तो इस कंडीशन को किसी तरह से टैकल करना है कि ये इस तरह के डिसीजन मेकिंग ना हो सके कि जिसके बाद मैनेजमेंट अपने फायदे की बात कर सके या अपने फायदे के डिसीजन लेने लग जाए। तो हाउ वी मे टैकल दैट सिचुएशन, इसके लिए जो कॉन्सेप्ट्स हैं वो अभी हम डिस्कस करते हैं। इसके अलावा जो टू पार्टी एंड थ्री पार्टी मॉडल है, टू पार्टी मॉडल में आपको एक प्रिंसिपल मिल जाएगा, एक एजेंट मिल जाएगा। एज लॉन्ग एज द थ्री पार्टी मॉडल इज कंसर्न, वी हैव टू रिलाई ऑन सर्टन पार्टीज that must be appointed to overlook the activities of the agent. Dobara bolta hu, third party model is basically an involvement of a party to overlook the activities of the agent. Or who will elect them? It is basically the principal. Principal kya karega? Ek aisi party ko leke aayega jo ke sirf aur sirf एजेंट की एक्टिविटी को ओवरलुक करेगी। ओवरलुक का मतलब क्या हुआ, उसे सिर्फ देखेगी कि क्या इस एक्टिविटी से ऑर्गेनाइजेशन का फायदा हो रहा है या इससे ऐसे एजेंट का फायदा हो रहा है। तो जब हम एक और पार्टी को इन्वॉल्व कर लेते हैं अपनी एक्टिविटी में, अपनी इसी रिलेशनशिप में, उसे कहते हैं थ्री पार्टी मॉडल। अब उस थ्री पार्टी मॉडल में जो हमारे पास बेस्ट एग्जाम्पल है, डेट इज द रोल ऑफ इंडिपेंडेंट डायरेक्टर। इंडिपेंडेंट डायरेक्टर का मतलब क्या है, अ पर्सन हु इज डायरेक्टिंग, who is working for an organization as an independent person. उस बंदे का अपना कोई personal interest ना हो, वो तमाम organization की activity को देख के, और what is the role or duty or responsibility of an independent director? वो independent director यही role करता है कि जब जब organization कोई decision लेने लगती है, वो उससे check करता है कि will that decision be beneficial for its shareholder or that decision will be beneficial फॉर द मैनेजमेंट। तो जब उन्हें लगता है कि जी मैनेजमेंट का ज़ाती फायदा है और शेयर होल्डर का फायदा नहीं है, तो वो उसे डिसअप्रूव कर देते हैं। लेकिन जब उन्हें पता चलता है कि मैनेजमेंट का इससे फायदा कम और शेयर होल्डर्स का फायदा ज़्यादा है या ऑर्गेनाइजेशन का फायदा ज़्यादा है, ऐसे डिसीजन को वो क्या करते हैं, उसे अप्रूव कर देते हैं कि वी हैव टू अलाउ दिस एक्टिविटी टू प्रिवेल विद इन एन ऑर्गेनाइजेशन। ठीक है, तो ये थर्ड पार्टी एंड टू पार्टी का आ गया। जब टू पार्टी क्या है, प्रिंसिपल एंड एजेंट, और थ्री पार्टी क्या है, प्रिंसिपल, एजेंट एंड अ पर्सन हु इज ओवरलुकिंग द एजेंट। ठीक है, फिर हमारे पास आता है प्रिंसिपल वॉच डॉग एजेंट। अब इसमें क्या होता है कि कोई ऐसा बंदा हो जो कि सारी एजेंट को देखे। तो हमने ऊपर वाले पॉइंट में ये बात डिस्कस कर ली है कि इंडिपेंडेंट डायरेक्टर इज द बेस्ट एग्जाम्पल वी मे कोट फॉर द प्रिंसिपल वॉच डॉग एजेंट, यानी ऐसा एजेंट जो हो तो जो काम तो प्रिंसिपल के लिए करे, लेकिन उसका काम हो क्या कि दूसरे एजेंट जो कि आपका मेन एजेंट मैनेजमेंट है उसकी एक्टिविटीज को ओवरलुक करें। ठीक हो गया, इसके बाद है एक की इश्यूज। अब यहाँ पे मसले क्या क्या आ सकते हैं, क्योंकि प्रिंसिपल ने एजेंट को जब इलेक्ट कर लिया, एजेंट अपने जो रिपोर्ट्स हैं या फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स हैं उन्हें गलत शो करें, उसमें नुकसान शो करें, और नुकसान होने के बाद क्या है कि आफ्टर वन फाइनेंशियल ईयर द एजेंट विल इन्फॉर्म टू द प्रिंसिपल एट एनुअल जनरल मीटिंग कि द ऑर्गेनाइजेशन हैड अ लॉस एंड दैट्स व्हाई वी आर नॉट इन अ सिचुएशन और इन अ पोजीशन टू गिव यू द डिविडेंड। यानी प्रिंसिपल ने उन्हें पैसा दिया कि आप एक साल बाद हमें प्रॉफिट क्रिएट करके दो, उस प्रॉफिट से आप हमें डिविडेंड देना और वो हमारा प्रॉफिट होगा या हमारा बेनिफिट वही डिविडेंड है। लेकिन जब एक साल पूरा हुआ तो एजेंट ने उन्हें क्या शो किया, सर वी tried our best but the company created the loss and we are unable to provide you the dividend. So that will be a disappointing activity, disappointing point for the principal. Principal ko yahan pe badi disappointment hogi ki sir ye to kya hua, ye hum to bada acha expect kar rahe the ki this year we will enjoy the dividend and the organization is saying ki we are unable to provide you the dividend. तो ये क्या है, ये फाइनेंशियल रिपोर्टिंग इशू है, यानी आपने ऐसी रिपोर्टिंग की जिससे आपने लॉस शो किया। डायरेक्टर्स रेमुनरेशन, वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड दैट कि डायरेक्टर्स आर विल बी कंसीडर्ड एज एन ऑल इन ऑल आफ्टर द एंड ऑफ एनुअल जनरल मीटिंग। जब हमने एनुअल जनरल मीटिंग में डायरेक्टर्स को अपॉइंट कर लिया, उसके बाद वो ऑल इन ऑल है,
whatever the decision they will take, we will get the idea about that decision after one financial year. तो उस पूरे अरसे के दौरान वो जो भी एक्टिविटी करे हमें उसके बारे में ज्यादा पता नहीं चलता. तो अब वो डायरेक्टर्स अपने रेमुनरेशन बढ़ा लें, यानी अपनी सैलरी बढ़वा लें. उन्होंने कहा कि जी 1 लाख सैलरी दी है, नहीं जी डायरेक्टर की सैलरी 2 लाख कर दो, डिसीजन पास कर दिया. ठीक है, अब ये जो डिसीजन है ये इशू क्रिएट करता है फॉर द प्रिंसिपल, क्योंकि प्रिंसिपल ने उन्हें या शेयर होल्डर्स ने उन्हें अपॉइंट ही अपने फायदे के लिए किया था, ना कि उनके जाती फायदों के लिए. इस किस्म के इश्यूज आने लग जाते हैं. रिस्क मैनेजमेंट, जब डायरेक्टर्स को आइडिया हो जाता है कि वी विल गेट द सैलरी इवन इन द केस ऑफ लॉस, हमें तो हमारी सैलरी मिल जाएगी बिकॉज इट इज अ fixed expense that we have assigned, we were appointed by the shareholder and we are in a situation to get a salary of 2 lakh. Fine. Up to 2 lakh, unhe pata hai ki company ko profit ho ya company ko loss ho, humne apni 2 lakh ki salary le leni hai. Ye kya hai? Ye unka benefit aa gaya. Uske baad wo kya karte hai? Ab chalo 2 lakh ki salary aa gayi, theek hai. अब उन्होंने अच्छे प्रोजेक्ट में इन्वेस्टमेंट करनी थी, लेकिन उन्होंने क्या किया, वो ऐसे इन्वेस्टमेंट करने लगे ऐसे प्रोजेक्ट्स में जिसमें लॉस के चांसेस ज्यादा हैं. सो व्हाट वी आर एक्सपेक्टिंग, वी हैव द एक्सपेक्टेशन ऑफ लॉस. और क्या ऐसी सिचुएशन आएगी, ये रिस्क है. ठीक है कि हमें डर है कि डायरेक्टर ऐसी डिसीजन मेकिंग ना करे जिससे ऑर्गेनाइजेशन को नुकसान हो. तो रिस्क मैनेजमेंट इज बेसिकली द मेन आइडिया ऑफ द एजेंसी थ्योरी. एजेंसी थ्योरी में हम ऐसे अपने पास एक एजेंट रखते हैं ऐसे इसीलिए पर्पज के लिए कि एजेंट ने, या जो 3-पार्टी मॉडल हमने किया उसमें हम कहते हैं कि काश या बेहतर यही हो कि एजेंट हमारे फायदे के लिए ही काम करें. उस क्योंकि अगर एजेंट ने ऐसा ना किया और हमारे नुकसान हुआ तो हमें क्या करना पड़ेगा, लॉस फेस करना पड़ेगा. तो उस रिस्क को मैनेज करने के लिए वी हैव द 3rd-पार्टी मॉडल. उसके बाद इफेक्टिव कम्युनिकेशन, देयर शुड बी अ चैनल बिटवीन द एजेंट एंड द प्रिंसिपल. उस हमारे पास एग्जाम्पल क्या है कम्युनिकेशन की, कि किस तरह हमने एजेंट कम्युनिकेट करते हैं अबाउट दैट डिसीजन दैट दे हैव टेकन फॉर एन ऑर्गेनाइजेशन. वी हैव अ बेस्ट एग्जाम्पल ऑफ एनुअल रिपोर्ट. एनुअल रिपोर्ट में हमें 1 साल बाद सारा पता चल जाता है कि विद इन 1 फाइनेंशियल ईयर व्हाट वाज द एक्टिविटीज बीइंग परफॉर्मड बाय द मैनेजमेंट, और उस एक्टिविटी का हम पे क्या इम्पैक्ट आया है, उस एक्टिविटी का क्या बेनिफिट्स क्रिएट हुए हैं या ऑपरेशंस थे क्या. तो ये हमारे पास कम्युनिकेशन चैनल है एनुअल रिपोर्ट का. लेकिन देयर शुड बी अनदर वे जिससे हमें साथ साथ पता चलता रहे कि क्या क्या एक्टिविटीज ऑर्गेनाइजेशन कर रही है और उसके बारे में हमें कम्युनिकेट किया जाने चाहिए. सो वी मस्ट हैव द आइडिया कि ऑर्गेनाइजेशन क्या क्या एक्टिविटी परफॉर्म कर रही है. वी मस्ट हैव द आइडिया कि ऑर्गेनाइजेशन क्या क्या एक्टिविटी परफॉर्म करिए. इस एक्टिविटी को हम इफेक्टिव कम्युनिकेशन कहते हैं. अगर वो चैनल जिससे हमें हर एक्टिविटी के बारे में मालूम होता जाएगा, उस चैनल को हम कहेंगे कि क्या ये चैनल हमें वाकई बता रहे हैं कि जी क्या ऑर्गेनाइज एजेंट परफॉर्म कर रहे हैं. तो अगर वो बता रहा है तो वो इफेक्टिव है, अगर वो नहीं बता रहा तो वो अनइफेक्टिव है. कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी, CSR का टॉपिक हम इंशाल्लाह आगे जाके डिटेल में भी डिस्कस करेंगे. अभी आपको सिर्फ गेट देयर शुड बी सर्टेन आइडिया इन योर माइंड और यू शुड हैव सर्टेन ओवरव्यू ऑफ द टॉपिक. कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या होती है कि ऑर्गेनाइजेशन दो के दे वर अपॉइंटेड बाय द शेयर होल्डर्स टू वर्क इन द बेस्ट इंटरेस्ट ऑफ द शेयर होल्डर. लेकिन ऐसा नहीं है कि उन्होंने सिर्फ शेयर होल्डर्स को देखना है और बाकी हर चीज को भूल जाना है. नहीं, दे आर लिविंग इन अ पर्टिकुलर ट्रेडिशनल और society or cultural bonding is very is present in which in the locality or in the environment in which they are performing their duty. Ab isi example hamari kya aati hai ki hum kyunki for example in Pakistan we have a month of Ramadan. Fine, in the month of Ramadan we have to perform certain activities that must be according to the religious bonding of the people. Hum aisi activity na kare jisse religious jo affiliation hai wo किसी की हर्ट हो या उसके लिए प्रॉब्लमेटिक बन जाए या हमारी एक्टिविटी से किसी के लिए प्रॉब्लम ना हो. हमें उस सोसाइटी में कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटीज अदा करनी है. अगर हम इसकी एग्जांपल लेना चाहें तो ड्यूरिंग रमदान यू विल ऑब्जर्व के मल्टी नेशनल कंपनीज जो कि जिनका सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान से ताल्लुक नहीं है, पूरी दुनिया में ताल्लुक है, हर रिलीजन से ताल्लुक रखते हैं, लेकिन वो इन द मंथ ऑफ रमदान दे विल स्टार्ट टू एडवर्टाइज अकॉर्डिंग टू रमदान. फाइन,
उनकी एडवर्टीजमेंट रमजान के मुताबिक स्टार्ट हो जाती है, ठीक है। इसकी एक और एग्जांपल आती है कि पेप्सी ने वो लीटर ऑफ लाइट का कॉन्सेप्ट दिया, उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी थी कि विलेजेस, क्योंकि पाकिस्तान में वो काम कर रहे हैं, विलेजेस में उन्होंने लाइट प्रोवाइड करने की कोशिश की। उसके लिए उन्होंने क्या किया, उन्होंने कहा कि जहां जहां पे लाइट का प्रॉब्लम है हम उन उन जगहों के अंदर आपको वही प्रोवाइड करेंगे, अगर आप 1 लीटर की हमारी बॉटल परचेज करेंगे तो हम 1 लाइट प्रोवाइड करेंगे किसी भी विलेज में। ये क्या है, ये सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी है। उन्हें पता है कि क्या उन्हें मालूम है ना कि पाकिस्तान में लाइट का प्रॉब्लम है, उससे उन्होंने एक एज अ रिस्पॉन्सिबिलिटी लिया डेट वी हैव टू वर्क, और हम उस रिस्पॉन्सिबिलिटी के मुताबिक इस चीज़ को टारगेट करें, हम इन्हें इस चीज़ के लिए बेहतर काम करना है। तो दैट इज़ अ सोशल कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी। अब जब हम कहते हैं कि ठीक है सर ये इशू, अच्छा ये मैं आपको इसे ये इशू किस तरह है वो भी ज़रा समझा दूँ कि अगर ऑर्गेनाइजेशन सिर्फ और सिर्फ शेयर होल्डर्स के फायदे की बात करती है और लोगों के फायदे की बात नहीं करते तो उसमें क्या आ जाते हैं, उसमें जो फैक्टर क्रिएट होता है वो गुडविल डैमेज होने का फैक्टर होता है। अब इसमें एग्जांपल आप देखें कि सर हाउ द गुडविल ऑफ एन ऑर्गेनाइजेशन बीइंग डैमेज्ड, तो हमारे पास एक अच्छी एग्जांपल 2011 और 2010 की है कि जब इट वाज देयर वाज अ र्यूमर इन द मार्केट दैट द लेस चिप्स आर नॉट हलाल, उसमें उन्होंने कहा कि देयर इज अ सर्टेन इन्वॉल्वमेंट ऑफ एनी स्पाइसी और एनी एलिमेंट दैट इज नॉट हलाल। तो लोगों ने क्या किया, लोगों ने उस चीज को परचेज करना छोड़ दिया। उन्होंने उसी वक्त क्या किया कि जुनेद जमशेद को उन्होंने अपॉइंट किया, एडवर्टीजमेंट की, और दे ट्राइड देयर लेवल बेस्ट टू इन्फॉर्म टू द पीपल नो सर द चिप्स दैट वी आर ऑफरिंग टू यू इज हलाल। क्योंकि अगर वो कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी को ना करते या इस चीज को लोगों के हवाले से अपनी एक्टिविटी क्रिएट ना करते तो ऑर्गेनाइजेशन की गुडविल क्या हो जाती, डैमेज हो जाती। तो ये चीजें भी गवर्नेंस को देखनी होती हैं, सिर्फ और सिर्फ एक्टिविटीज चलाना या डिसीजन मेकिंग करके मैनेजमेंट को चला देना इज़न्ट द एंटायर रिस्पॉन्सिबिलिटी। इसके अलावा भी 50,000 काम होते हैं जो कि कॉर्पोरेशन के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स देख रहे होते हैं, ठीक हो गया। उसके बाद आता है फाइनेंशियल रिपोर्टिंग में क्या क्या रिपोर्टिंग में क्या क्या खराबियां या पेचीदगियां हैं डेट द ऑर्गेनाइजेशन विल हैव टू फेस या कॉर्पोरेट गवर्नेंस बोर्ड ऑफ बीओडीज विल हैव टू फेस, जिसमें पहली बात है एक्यूरेसी, यानी आपकी चीजें एक्यूरेट होनी चाहिए। ये ना हो कि आपने लिख दिया कि जी इस साल प्रॉफिट क्या हुआ है 2 मिलियन प्लस, 2 मिलियन प्लस इज नॉट द एक्यूरेट फिगर। आप बताएंगे 2,047,000 फॉर एग्जाम्पल, कि ये आपने एक्यूरेट फिगर दिया कि इतने लाख इतने थाउजेंड की प्रॉफिट हुआ है, या आप कह रहे हैं ना कि मोर देन 2 मिलियन, ये कोई एक्यूरेट फिगर नहीं है। रिलायबिलिटी, रिलायबिलिटी का मतलब क्या है कि जो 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 बात ये बंदा हमें कर रहा है क्या वाकई ऐसा हुआ है, क्या वाकई प्रॉफिट हुआ है, रिलायबल होनी चाहिए इन्फॉर्मेशन। उसमें हमारे पास जो तरीकेकार है वो यू कैन सी ऑन योर कंप्यूटर स्क्रीन कि वी हैव द टू वेज टू चेक द रिलायबिलिटी ऑफ द फाइनेंशियल रिपोर्ट, द फर्स्ट वन इज योर इंटरनल एंड द सेकंड वन इज योर एक्सटर्नल ऑडिट। एज लॉन्ग एज द इंटरनल ऑडिट इज कंसर्न, आपका ऑडिट डिपार्टमेंट होता है जो कि हर रिपोर्ट हर डॉक्यूमेंट को पहले वेरीफाई करते हैं, उसके बाद उसे अप्रूव करते हैं, जिसके बाद आप वो एक्टिविटी या वो रिपोर्ट आके फॉरवर्ड करते हैं, ठीक है। एक्सटर्नल ऑडिट क्या है, अब यहाँ पे एक बात याद रखिएगा, डेट इज डेट कैन बी द पार्ट ऑफ योर पेपर एज वेल, डेट वी आर लिविंग इन पाकिस्तान, वी हैव टू फॉलो द रूल्स एंड रेगुलेशन बींग क्रिएटेड बाई SECP। SECP क्या है, सिक्योरिटीज एंड एक्सचेंज कमीशन ऑफ पाकिस्तान। SECP हैज क्रिएटेड इट अ कंपल्सरी एक्टिविटी फॉर ऑल द ऑर्गेनाइजेशन बींग वर्किंग इन पाकिस्तान दैट दे हैव टू परफॉर्म the external audit one in a financial year, and this activity is compulsory, means there will be no waiting, there will be no ignorance for the public limited company. Public limited companies will have to perform external audit, and we have numerous audit firms in Pakistan that conducts the annual audit of a firm. Usme kya hota hai ke tamam public limited companies ke liye ye baat compulsory hai, zaruri, lazmi, at every cost they have to perform this activity ke unhone internal external audit karana hai. Ab yahan pe question arise hoga jo ki mostly bachchon ko waise hi aata hoga ki sir internal and external audit mein fark kya hai. Internal audit kya hoga ki within an organization ke employees karenge, external audit kya hoga independent parties aake karengi. जब इंटरनल ऑडिट और एक्सटर्नल ऑडिट में फायदा क्या होता है, इंटरनल ऑडिट में जब भी हमारे जो एम्प्लॉयज किसी चीज की चेकिंग कर रहे होते हैं, दे हैव द फियर इन आवर माइंड कि अगर हमने बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स को गलत साबित कर दिया या उनकी किसी फ्रॉड को पकड़ लिया तो दे मे फायर अस, तो कल को कहेंगे नहीं जी यू आर नॉट अ बेस्ट कैंडिडेट फॉर दिस जॉब, वो हमें कल को फारिग कर देंगे तो हमारी जॉब चली जाएगी। तो इस कंडीशन में तो इंटरनल ऑडिट मे बी पॉसिबल, दे विल नॉट गिव यू द राइट
they will not show you the right picture being happening in company. जो आपके इंटरनल ऑडिटर्स हैं, दे हैव द फियर कि कल को हमारी जॉब ना चली जाए, हमें निकाल ना दे अगर हमने इनकी किसी फ्रॉड को रिवील किया, तो इस कंडीशन में वो आपका ऑडिट सही नहीं करेंगे. इसलिए एक्सटर्नल ऑडिट इज वेरी कंपल्सरी फॉर एन ऑर्गेनाइजेशन. ठीक हो गया. इसके बाद हमारा है कम्प्रीहेंसिवनेस. क्या वो रिपोर्ट्स हर लिहाज से, हर चीज को, हर पॉइंट को उन्होंने उस पर क्या कह सकते हैं, एड्रेस किया है या नहीं किया, ये चीज बहुत इम्पोर्टेंट. टाइमलीनेस, यानी आपकी रिपोर्ट्स टाइम पे आ जाए, आपको चीज़ों का आइडिया टाइम पे पता चल जाए, आपको नुकसान हो रहा है, फायदा हो रहा है, आपकी कोई प्रोक्योरमेंट एक्टिविटी बेनिफिशियल है नहीं है, दीज थिंग्स मस्ट बी एड्रेस एट द राइट टाइम. आप प्रोक्योरमेंट एक्टिविटी कर ली, आपने कहा जी ये चीज 1,00,000 रुपए की परचेज कर लो, ये रॉ मटेरियल 1,00,000 का परचेज कर लो, महीने बाद, 2 महीने बाद, 3 महीने बाद पता चले कि वही मटेरियल आप कहीं से आपको 50,000 में मिल रहा था, तो अब तो टाइम गुजर गया, अब तो हमने परचेज कर लिया. तो ये जो टाइमलीनेस है ना, ये वेरी मच इम्पॉर्टेंट है फॉर एन ऑर्गेनाइजेशन कि एट द टाइम ऑफ एन एक्टिविटी बीइंग प्रिवेल्ड, उसी वक्त दैट एक्टिविटी मस्ट बी एड्रेस्ड. इफ देयर इज एनी सॉर्ट ऑफ डिस्क्रिपेंसी इन दैट और एनी सॉर्ट ऑफ प्रॉब्लम इन दैट. फाइन. उसके बाद है डायरेक्टर रिलेटेड इशू. अब डायरेक्टर्स की क्या क्या इशूज हो सकते हैं कि रेमुनरेशन, फॉर एग्जाम्पल हम कहते हैं नहीं सर वो तो उन्होंने कोई ऐसा डिसीजन नहीं किया जिससे उनकी रेमुनरेशन बढ़ गया. तो अगर फॉर एग्जाम्पल एक डायरेक्टर को हम 1,00,000 ऑफर कर रहे हैं, ही इज नॉट सेटिस्फाइड विद दैट रेमुनरेशन. वो कहता है नहीं मुझे 1,00,000 में वारे नहीं है, लेकिन ही वॉज इन द नीड ऑफ सर्टन जॉब एंड ही एक्सेप्टेड द ऑफर. जब उसने ऑफर ज्वाइन कर ली लेकिन ही इज internally not satisfied with the remuneration, इस condition में क्या होगा, वो आपके best interest में काम नहीं करेगा. तो हम ऐसे उसकी remuneration उसके मुताबिक होनी चाहिए, remuneration में increase नहीं होना. remuneration certain students will find it difficult to find the meaning of the remuneration. remuneration means के क्या benefit, फायदे क्या दे रहे हैं आप. इसमें हमारी main चीज़ क्या आती है कि उनके allowances क्या होते हैं, उनकी salary क्या है वगैरह वगैरह. ठीक है. तो डायरेक्टर्स अपनी रेमुनरेशन के हवाले से कोई पॉलिसी बना देते हैं जो कि बाद में क्या होती है, कंपनी के लिए सही नहीं होती. तो ये चीजें भी एजेंसी प्रॉब्लम में एड्रेस की जाती हैं. उसके बाद आती है पावर्स, क्या क्या ड्यूटी, क्या क्या डिसीजन मेकिंग पावर्स डायरेक्टर्स के पास हैं. ये भी चीज वेरी मच इम्पॉर्टेंट है कि इसे एड्रेस किया जाए. अगर हमने पावर्स का गलत इस्तेमाल कर रहे हैं, क्या पावर है कि इट इज़ द ड्यूटी ऑफ द प्रोक्योरमेंट डिपार्टमेंट. प्रोक्योरमेंट क्या होता है, जो परचेज करता है. प्रोक्योरमेंट डिपार्टमेंट की ड्यूटी है कि वो आपके लिए कोई चीज़ परचेज करे. जब भी आपको कोई चीज़ खरीदनी है, रॉ मटेरियल, वो आपको परचेज करके दे. लेकिन डायरेक्टर कहते हैं कि प्रोक्योरमेंट डिपार्टमेंट कहते हैं कि सर ए कंपनी मुझे 1,00,000 में दे रही है, बी कंपनी मुझे वही चीज़ 80,000 में दे रही है, तो मुझे बी से परचेज करना चाहिए. डायरेक्टर की पावर है, वो कहता है नहीं ए से परचेज करो क्योंकि ए मेरा जानने वाला है. अब ये क्या है, दैट इज बेसिकली द वॉयलेशन ऑफ योर पावर. यू आर नॉट यूजिंग योर पावर फॉर द राइट थिंग. प्रोक्योरमेंट डिपार्टमेंट ने आपको बता दिया था कि सर वो चीज़ 20,000 रुपये महंगी दे रहा है ए कंपनी, हमें वही चीज़ बी कंपनी 80,000 में दे रही है, लेकिन डायरेक्टर ने अपनी पावर का गलत इस्तेमाल किया. तो ये क्या, वो अपनी पावर का सही इस्तेमाल कर रहा है या नहीं कर रहा है. इट इज़ बेसिकली द ड्यूटी और इट इज़ बेसिकली द प्रॉब्लम बींग ऑब्जर्व्ड इन एजेंसी थ्योरी. ठीक है. उसके बाद आ जाते हैं कि बैलेंस बिटवीन एग्जेक्टिव एंड नॉन एग्जेक्टिव. हाँ, ये वाली बात इम्पॉर्टेंट है कि जो इंटरनल अफेयर्स को देख रहा हो वो एग्जेक्टिव डायरेक्टर है. नॉन एग्जेक्टिव में हमारे पास जो इंडिपेंडेंट डायरेक्टर का आता है कॉन्सेप्ट, तो उनमें भी कोई वो होना चाहिए, एक बैलेंस होना चाहिए. आप ये नहीं कि जी आपको कि सर ओवरव्यू करने के लिए बंदे मुझे 10 चाहिए और जो काम करें वो 5 है. तो ये तो आपकी, यानी आप यूँ समझे ना, पावर जाया हो रहे हैं, मतलब पैसे जाया हो रहे हैं कि 10 लोगों को आप रेमुनरेशन दे रहे हैं इंडिपेंडेंट, तो वो सिर्फ ओवरलुक करें जबकि वो काम आपके लिए कुछ नहीं कर रहे, वो चीज़ों को बैठ के देख रहे हैं. तो दे शुड बी अ बैलेंस. यानी दो, मैं एग्जांपल के तौर पे बता रहा हूँ कि दो एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर के लिए एक, नॉन एग्जीक्यूटिव मोर देन इनफ है. यानी दो लोगों की एक्टिविटीज को आपने देखना. ठीक है. ये ना हो कि 10 एग्जीक्यूटिव है और एक इंडिपेंडेंट है, नॉन एग्जीक्यूटिव है, तो वो बेचारा 10 लोगों को कैसे देखेगा. There should be a balance. 10 है, 5 आप नॉन एग्जीक्यूटिव कर लें और 10 आप एग्जीक्यूटिव कर लें, तो
कुछ बैलेंस क्रिएट करें, इलेक्शन एंड री इलेक्शन। इसमें जो मोस्टली जो पाकिस्तान के अंदर ट्रेंड फॉलो किया जाता है कि नॉन एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर आपके लिए 3 साल के लिए होता है, जबकि चेयरमैन आपके लिए 5 साल के लिए होता है। 5 साल के बाद एक्टिविटी मुझे कंफर्म नहीं है, लेकिन ऐसे ही होता है तकरीबन। 5 साल के उनसे एग्रीमेंट होता है कि यू विल बी इलेक्टेड एज अ चेयरमैन ऑफ दिस पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन फॉर अ पीरियड ऑफ 5 ईयर। अब करना क्या है कि इलेक्शन तो हो गया, कोई भी कंडीशन होती है उसमें बहुत सारे मसाइल आते हैं। कभी कोई डायरेक्टर अल्लाह रहम करे फौत हो जाता है, उसे कोई कहीं ट्रांसफर हो जाता है, वो जॉब छोड़ के चला आता है, तो दूसरा डायरेक्टर हमने इलेक्ट करना होता है, री इलेक्शन हो जाता है। यानी एक बंदा हमारे लिए 5 साल काम कर लिया, लेकिन हमने उसकी एक्टिविटी से बहुत ज़्यादा सेटिस्फाई है, तो हम चाहते हैं कि इसी को क्यों ना रख लिया जाए, ये री इलेक्शन है। तो ये चीज़ें, ये तमाम मामला भी आपने बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स में, सॉरी कॉर्पोरेट गवर्नेंस में देखने, और एजेंसी प्रॉब्लम में हम इन चीज़ों को डील करते हैं। रिप्रेजेंटेशन, रिप्रेजेंटेशन इज बेसिकली एन एक्टिविटी के जिसमें हम कहते हैं कि कितने डायरेक्टर्स आर मोर रिप्रेजेंटेटिव इन द एनुअल जनरल मीटिंग। एनुअल जनरल मीटिंग में टॉप लेवल मैनेजर ही सिर्फ, वो कुछ बोल ही नहीं रहे, और मिडल लेवल मैनेजर को किसी हर चीज़ का नुकसान या हर नुकसान के जिम्मेदार उनकी को ठहराया जा रहा है। इस किस्म की एक्टिविटी ना हो एजेंसी प्रॉब्लम में, आपने ये बात इश्योर करनी है कि रिप्रेजेंटेशन ऑफ द बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स इन एनुअल जनरल मीटिंग मस्ट बी अश्योर्ड। वो वहाँ पे मौजूद हो, उनके हवाले से बात हो रही है, उन्हें चीज़ों का पता होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद है रिस्क मैनेजमेंट। अब हमने रिस्क मैनेजमेंट में अभी इस पर ज़्यादा डिटेल में बात नहीं करेंगे, लेकिन आपको सिर्फ आइडिया हो कि व्हाट वी आर डूइंग इन द रिस्क मैनेजमेंट। अंडर द रिस्क मैनेजमेंट वी आर अश्योरिंग दैट द डायरेक्टर्स आर टेकिंग द राइट डिसीजन, एंड वट एवर द इन्वेस्टमेंट डिसीजन दे आर टेकिंग फॉर द कॉरपोरेशन, वो डिसीजन अच्छे इंटरेस्ट में हो, अच्छी जगह पे इन्वेस्टमेंट हो, ये ना हो कि वहाँ पे खतरा ज्यादा हो और फायदा कम हो। रिटर्न एंड रिस्क में देयर शुड बी अ बैलेंस बिटवीन दैट, ठीक है। उसके बाद है कि अवॉइडेबल एंड नॉन अवॉइडेबल रिस्क। अवॉइडेबल क्या होता है, मैनेजेबल होता है, और नॉन अवॉइडेबल मीन्स नॉन मैनेजेबल। अब इसमें नॉन अवॉइडेबल रिस्क कौन सा है, अर्थक्वेक है, नेचुरल डिजास्टर है, फ्लड है, तमाम चीज़ें जो अनअवॉइडेड हैं, जिसे आपके जिम्मे, आपके हाथों में नहीं है, आप नहीं कुछ कर सकते, वो अनअवॉइडेड है। लेकिन अवॉइडेड रिस्क क्या है कि आपने जो डिसीजन ले, जो इन क्या कह सकते हैं, इन्वेस्टमेंट डिसीजन लेना है, वहाँ पे आपने सिक्योरिटाइजेशन का प्रोसेस बड़ा स्ट्रॉन्ग रखा है, क्योंकि आपको पता है कि अगर कोई बंदा या कोई पार्टी आपका पैसा लेके भाग गई, तो आपके पास सिक्योरिटी के तौर पे उसका कोई एसेट मौजूद होगा। तो ये क्या है, आपने ये चीज़ों को अश्योर करना, आपने चीज़ों को अवॉइड, आपने रिस्क को अवॉइड किया। और नॉन अवॉइडेबल रिस्क को भी आप कहते हैं कि ये चीज़ें हमारे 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 कंट्रोल से बाहर है। कंट्रोलेबल और नॉन कंट्रोलेबल, कंट्रोलेबल रिस्क का आइडिया भी होगा कि जो रिस्क हम कंट्रोल कर सके, जिसमें क्या हो सकता है कोई कहीं जगह से परचेज करना या कोई लैंडिंग एक्टिविटी है उसके रिलेटेड डिसीजन मेकिंग करना, ये कंट्रोलेबल रिस्क है। नॉन कंट्रोलेबल में फिर वही बात आते हैं, अर्थक्वेक, नेचुरल डिजास्टर, फ्लड्स वगैरह, ये जो सारी चीज़ें हैं ये आप नॉन कंट्रोलेबल है, आप इन्हें कंट्रोल नहीं कर सकते। आप इसे किसी हद तक इन्हें इनमें क्या कर सकते हैं, इन्हें डिक्रीज तो कर सकते हैं, लेकिन इसे रिमूव नहीं कर सकते। व्हाट नॉट टू टेक एंड व्हाट टू टेक, हाउ टू हैंडल रिस्क टेकर। तो आपने यहाँ पे रिस्क मैनेजमेंट पूरा प्रोसेस बनाया होता है, आपने ऑडिटिंग का सिस्टम स्ट्रॉन्ग किया होता है, आपकी ये सारी एक्टिविटी क्या हो रही है, रिस्क को मैनेज करने के लिए इस्तेमाल हो रही होती है, ठीक है। कम्युनिकेशन क्या होता है, ट्रांसपेरेंसी होनी चाहिए, कौन किससे बात कर रहा है इसका कोई रिकॉर्ड होना चाहिए, तमाम चीज़ें डॉक्यूमेंटेड फॉर्म में होनी चाहिए, ठीक है। रेगुलर कम्युनिकेशन, हमने एनुअल जनरल मीटिंग बात की, उसके अलावा भी क्वार्टरली मीटिंग भी होती हैं, सेमी एनुअल मीटिंग भी होती हैं, मंथली मीटिंग्स भी होती हैं, उसमें तमाम चीज़ें एक बार बार एक दूसरे से कम्युनिकेट करेंगे, ताकि चीज़ें साथ साथ पता चलती जाएँ कि व्हाट वी आर डूइंग एंड व्हाट इज़ द फ्यूचर एक्टिविटी फॉर एन ऑर्गेनाइजेशन, विद हु, किसके साथ कौन बात करेगा, इन व्हाट फॉर्मेट, किस तरीके से बात करेगा, किस चीज़ को जहन में रखा जाएगा, किन किन चीज़ों को कंसीडर किया जाएगा, ये तमाम चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं, ठीक है। फिर कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी, ये चीज़ें कहाँ पर नहीं होंगी, ये एजेंसी प्रॉब्लम में, ये तमाम चीज़ें एजेंसी प्रॉब्लम में देखी जाएंगी। उसके बाद कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी में बिजनेस एथिक्स चेक किए जाएंगे कि बिजनेस क्या ऐसी एक्टिविटी कर रही है जो कि बेहतर है ऑर्गेनाइजेशन के लिए, तो बिजनेस एथिक्स सही चल रहे हैं, यानी ये भी एजेंसी प्रॉब्लम में देखा जाएगा। बीइंग अ गुड सिटीजन, यानी आपने एक ऑर्गेनाइजेशन भी चलानी है, लेकिन आपने उस मुल्क का शहरी भी सही रहना है, आपने अच्छे शहरी के तौर पर काम करना है, ये तमाम फैक्टर्स भी देखे जाएंगे, ठीक है। डूइंग बिजनेस रिस्पॉन्सिबली, आपने बिजनेस को अच्छे रिस्पॉन्सिबल वे में लेके चलना है, सिर्फ और सिर्फ ये नहीं कहना कि आई एम अर्निंग माई इनकम
जो मैनेजर्स अक्सर करते हैं कि भाई मुझे तो सैलरी मिल रही है, उसके अलावा ऑर्गेनाइजेशन चाहे बर्बाद हो चाहे उसे नुकसान हो, आई एम नॉट रिस्पॉन्सिबल फॉर डैट, तमाम चीज़ें आपने जहन में रखनी है कि आई शुड बी कंसीडर्ड एज अ रिस्पॉन्सिबल पर्सन इफ द ऑर्गेनाइजेशन विल क्रिएट द प्रॉफिट, और इफ द ऑर्गेनाइजेशन विल नॉट क्रिएट द प्रॉफिट आई विल हैव टू एड्रेस दैट थिंग, आई विल ट्राई माई लेवल बेस्ट टू क्रिएट द थिंग दैट विल बी बेनिफिशियल फॉर द ऑर्गेनाइजेशन. ठीक है, वाई इज कॉर्पोरेट गवर्नेंस इंपॉर्टेंट? गुड रेपुटेशन इज गुड बिजनेस. ठीक है, आप कॉर्पोरेट गवर्नेंस अच्छी होगी, अच्छी रेपुटेशन क्रिएट करेंगे, अच्छी गुडविल करेंगे तो आपका बिजनेस भी अच्छा होगा. प्रोटेक्शन ऑफ शेयर होल्डर्स इंटरेस्ट, शेयर होल्डर्स जो होते हैं ऑर्गेनाइजेशन में उनका फायदा आपने क्रिएट करेंगे तो आप अच्छी, इस कॉर्पोरेट गवर्नेंस इंपॉर्टेंट है. सपोर्ट टू कैपिटल मार्केट्स, कैपिटल मार्केट क्या होता है? अ मार्केट इन विच यू आर गोइंग टू परफॉर्म योर एक्टिविटी फॉर मोर देन वन फाइनेंशियल ईयर. तो मनी मार्केट को सिर्फ नहीं देखना, मनी मार्केट क्या होता है कि जिसमें एक साल तक की एक्टिविटी हो, लेकिन कैपिटल मार्केट में एक साल से ज्यादा अरसे की एक्टिविटीज को आपने मैनेज करना होता है. तो आपकी कॉर्पोरेट गवर्नेंस कैपिटल मार्केट को सपोर्ट करें, सपोर्ट टू सोसाइटी, सोसाइटी को सपोर्ट करें, यानी जिस ऑर्गेनाइज, जैसे हम अभी एग्जांपल हमने डिस्कस की थी लीटर ऑफ लाइट की जो पेप्सी ने किया, तो जिस माशरे में वो रह रहे हैं, जिस सोसाइटी में वो रह रहे हैं, उसे सपोर्ट करें. एवरीवन विंस, हर बंदे का फायदा हो, ऐसी काम करें जिससे उनका अपना भी फायदा हो, उन्हें मालूम हो कि वी विल क्रिएट अ प्रॉफिट फॉर एन ऑर्गेनाइजेशन इन द फ्यूचर, दैट प्रॉफिट मे बी गिवन टू अस एज अ बोनस, ये तमाम फैक्टर्स भी वो देखें. ठीक है, थैंक यू सो मच बच्चे, अल्लाह हाफिज, वी विल मीट इन द नेक्स्ट वीडियो.